तन में सुबह सुबह हम कहाँ जा रहे हैं बताइए थोड़ा। अरे भाई सुबह 5 बजे उठा दिया है। अब हम अभी जा रहे हैं क्रिकेट ग्राउंड का लाइनिंग वाइनिंग करना है, लेकिन अपन झाड़ भी नहीं खेलेंगे, ये अपना नाम नहीं है। क्या करेगा, इस करना पड़ता है तो कर रहे हैं। चालू नहीं किया तो चाले। तो भाई सुबह सुबह 5 बजे उठा दिए, ग्राउंड बना मदर चौथ बोल के। अभी अपन जा रहे हैं, ओस गिरा हुआ, गाड़ बढ़ गई है ठंडी में, भिगा लड़ा लोगों को। ओस हो रहा है, कैमरे में दिख रहा होगा तो देख लो। मदर चौथ, सॉरी गाइस, फुल गाड़ बढ़ गया। ये हमारे लीडर। हेलो गाइस, हमारे तन्मय साहब को थोड़ा ठंडा लग रहा है, जिंदगी चंड हो गया। बहुत ठंडा लग रहा है। काम करा रहे हैं यहाँ पे, वहाँ के ग्राउंड बन रहा है। कौन सा ग्राउंड है भाई, आप ही बताओ। खो ग्राउंड है, खो ग्राउंड। ये हमारे जितेंद्र भाई, क्या कर रहे हो भाई? जितेंद्र थोड़ा बता सकते हो? हाय हुई बोल दे भाई, बोल तो दे भाई, हाय हुई। चलो ठीक है ठीक है। ये नहीं बोलेगा, नहीं हमारे जूनियर से गाइस, मस्त काम करते हैं लोग, पोडियम एक नंबर कर रहा है, एक एक करके उखाड़ रहा है यहाँ पे। खड़े हो गए एकदम। ये तो हेलो गाइस, अपना डीसीपी है जो कि आज हम काम करने चले गए थे गाइस। तो देख सकते हो मैं किस तरह से हूँ। क्या बोला, तो देख सकते हो गाइस, इधर अपना पार्किंग एरिया है, पार्किंग जो गाड़ी पास करते हैं। इधर बैडमिंटन खेलते हैं अपना डीसीपी, देख सकते हो गाइस। सुबह का मौसम में ऐसे कुछ हाल चाल देख सकते हो गाइस, समझ रहे हो ना पूरा। अपन डीसीपी, अपन डांसर कॉलेज ऑफ फार्मेसी है, इधर अपना बैडमिंटन खेलते हैं। तो हेलो गाइस, स्वागत है नए से वीडियो में। आज है MPW का सेकेंड दिन, जो कि आप देख सकते हो। आज हो रहा है इधर क्रिकेट का मैच हो रहा है, तो देख सकते हो आज यहाँ प्रैक्टिस चल रहा है। उसके बाद फाइनल राउंड के लिए जाएंगे, उधर सामने में है, ये है, समझ रहे हो ना? ओके, चलो यार चलो, हैं अभी यहाँ प्रैक्टिस हो चुका है गाइस। तो देख सकते हो अभी सामने उस ग्राउंड इधर सामने है, उधर जाएंगे बस, चलो। तो देख सकते हो इधर का रास्ता इस तरह से है, मैनेजमेंट करके जाना पड़ रहा है गाइस। इधर का स्कूटी का मार चुक गया है गाइस। तो अभी क्या कर रहे हैं, D1 और B3 का ना छोड़, D1 का और B3 जीत जाओगे पे मदर आराम से निकाल लेंगे थे। लगा, उठा दे उठा दे उठा दे उठा दे, या या टेकल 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 टेकल, बैठ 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 बैठ। यहाँ पे छोड़ दे। ए भाई साहब लेने चलिए, और सामने दिख रहा है अपना। तो गाइस जा रहे हैं मैदान में स्कूटी में भाई लोग के साथ। पूरा मैदान है, आज यहीं पर फाइनल क्रिकेट होगा। तो देख सकते इधर आई थी, समझ रहे हो ना गाइस। पैदल में भाई लोग हैं इधर, और इधर है पूरा ग्राउंड। चलो गाइस, पहुंच चुके हैं गाइस। हाँ भाई लोग, अपन इधर आ गए हैं, इधर क्रिकेट होने वाला है अपना। आज Day 2 है, तो चलो देखते हैं क्रिकेट में आज क्या क्या होता है, हाईलाइट उसको मिल जाए। हेलो गाइस, अभी अपन फर्स्ट ईयर डिप्लोमा के साथ क्रिकेट खेलेंगे और जीतेंगे। स्पॉन्सर्ड बाय ग्लूकॉन डी। स्पॉन्सर्ड बाय ग्लूकॉन डी माने धर्मेंद्र भाई दुर्गा दे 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 ऑपरेशन। हाँ बाद में खाना, बाद में खाएंगे। पावर प्ले में 2 प्लेयर किधर रखेंगे? सामने की